दोस्तों ये है पोको M5। आपको इस फोन में बटन सेक्शन पर एक ही स्पीकर देखने के लिए मिलता है, कोई भी स्टूडियो स्पीकर नहीं है। और प्रोसेसर में आपको MediaTek G99 वाला पावरफुल प्रोसेसर मिलता है। इसका प्राइस है इंडिया पर 10,499 रुपीज। आज इस वीडियो के अंदर मैं शेयर करने वाला हूँ इस फोन का साउंड का क्वालिटी कैसा है और साउंड का जो लाउडनेस कैसा है। वीडियो को अंत तक देखिए और इस तरह का वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों इस फोन का सिंगल स्पीकर के हिसाब से साउंड का क्वालिटी हमको बहुत अच्छा लगा है, क्रिस्टल क्लियर है और लाउडनेस भी बहुत बढ़िया है। बट इस प्राइस रेंज पर पोको के हिसाब से, रेडमी के हिसाब से डुअल स्टूडियो स्पीकर का एटलीस्ट ऑप्शन देना चाहिए था। बट सिंगल स्पीकर का जो क्वालिटी है और लाउडनेस है हमको अच्छा लगा है। आपको कैसा लगा है कमेंट सेक्शन पर जल्द से जल्द कमेंट कीजिए। और इस फोन का और भी वीडियो आएगा, कैमरा रिव्यू आने वाला है, गेमिंग रिव्यू आने वाला है, फुल रिव्यू आने वाला है। इसलिए सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल कर दीजिए। और इस सेल में फ्लिपकार्ट का जो दिवाली सेल है, दिवाली सेल में ये वाला फोन बहुत अच्छा कीमत पर बिक रहा है। आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन पर आपको बेस्ट बाइंग लिंक देखने के लिए मिल जाएगा, उधर से आप परचेस कर लीजिए।